हेलो गाइस, यहाँ पे मशीन दो टाइप की आवाज़ है। इसको कैसे डिटेक्ट करना है वो देखिए। ये पिन फंसा है। पिन होता है पिन होता है बघतो ना। इसका गियरबॉक्स भी खराब है। याचा गियरबॉक्स पण आवाज आहे। ये हम लोग मोटर चेंज कर रहे हैं इसको। तो मोटर फिट हो गई है। इसका बेल्ट एडजस्ट करना है।
बेल्ट एडजस्टमेंट हो गया है। ये हम लोग मोटर चेंज कर रहे हैं इसको। तो मोटर फिट हो गई है, इसका बेल्ट एडजस्ट करना है। बेल्ट एडजस्टमेंट हो गया है।